हाय दोस्तों, तो आज हूँ मैं स्किल बार्बर पे और मैं करवाने आया हूँ अपनी कटिंग, क्योंकि मुझे कहीं बाहर जाना है किसी चीज़ के लिए। तो आज मैं पहुँचा हूँ क्योंकि मैं सारी कटिंग अपनी यहाँ से स्किल बार्बर से करवाता हूँ, क्योंकि ये सतनामपुरा में है जो कि जहाँ मैं रहता हूँ। तो अभी मैं जा रहा हूँ और लुक चेंज करने वाले हैं आज हम थोड़ी सी अपने हेयर स्टाइल कर वगैरह। तो चलो कटिंग करवाते हैं और उसके बाद जो चेंज लुक होते हैं वो भी हम आपको दिखाएँगे अंदर जाके। तो अब यहाँ पे कटिंग स्टार्ट होने वाली है, तो आप देखना और उसके बाद मेरे को बताना कि क्या चेंजेस और चाहिए, फिर हम वो भी चेंजेस करेंगे स्टाइल में। ओके। तो कटिंग दोस्तों कंप्लीट हो चुकी है और सर मेरे को थोड़ा सा देख रहे हैं, क्योंकि मैं सारे सजेशन इन्हीं से लेता आया हूँ कि कैसे चाहिए कैसे नहीं। तो अभी ये थोड़ा गाइड कर रहे थे। तो कटिंग अप्रोक्सीमेटली 100% कंप्लीट हो चुकी है। था ये मेरे को आज मैंने थोड़ा फाइनल लुक दिया, थोड़ा सा हल्के से चेंजेस किए। और अगर आपको लगता हो कि इसके बाद में मेरे को चेंजेस की ज़रूरत है तो प्लीज़ इसके नीचे कमेंट करना और बताना कि हमें किस टाइप की कटिंग और पसंद है। तो हम फिर इनकी राय लेंगे एक्सपर्ट की और फिर कुछ नई कटिंग इनके साथ करके आपके साथ कुछ शेयर करेंगे। थैंक यू। Yeah, I wanna run off and fly.